हेलो फ्रेंड्स, आई एम केपी बंजारा। आपने मुझे इतना प्यार दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दिल से करता हूँ। और दोस्तों, आज मैं आपको होंडा इओन के बारे में बताने वाला हूँ। होंडा इओन, जब हम कार सुबह सुबह आते हैं मॉर्निंग में और हमें कहीं जाना होता है, जब कार स्टार्ट नहीं, कार में इग्निशन नहीं आता है, तो हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना, किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। ओके, इस बारे में मैं बोलने वाला हूँ, तो प्लीज़ ध्यान से इस वीडियो को देखना, अंत तक देखना, बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करना चाहिए कि हमें कार में, जब हमारी कार में इग्निशन ना आए तो हमें क्या करना चाहिए। ओके, तो बिल्कुल मिस मत करना। और इस टाइम पे आपको सावधानी बरतनी बहुत ही ज़रूरी है। ओके, आप सावधानी बरतिए और मास्क का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। ओके, मास्क का इस्तेमाल करना ना भूलिए। ओके, जय हिंद। आप देख सकते हो होंडा इओन। जब मैं कार स्टार्ट करने गया तो कार स्टार्ट ही नहीं हुई। जो सुबह सुबह मुझे जाना था तो स्टार्ट ही नहीं हुई। इसकी क्या वजह थी और क्या नहीं, देखिए आपको बताता हूँ। इग्निशन ऑन करता हूँ। ओके, चलिए अंदर डालते हैं। देखिए, जब मैं इग्निशन ऑन ऑफ करता हूँ तो अंदर जो मीटर में जो लाइट आनी चाहिए, जो ऑयल वगैरह, बैटरी वगैरह की जो लाइट आनी चाहिए, जो हमें स्टार्टिंग करने में मदद करती है, वो लाइट ही नहीं आ रही है। ओके, तो क्या रीज़न है लाइट नहीं आने का और क्यों स्टार्ट नहीं हो रही है हमारी कार, तो मैं आपको बताता हूँ इसकी पूरी डिटेल। ओके, चलिए फ्यूज़ चेक कर लेते हैं पहले तो, सही तरीके से सही है या नहीं हमारा फ्यूज़। चलिए, फ्यूज़ भी हमारा परफेक्ट है। तो और क्या प्रॉब्लम हो सकती है, चलिए कोई बात नहीं है, आगे और फ्यूज़ आते तो वहाँ भी चेक कर लेते हैं कि भाई हमारा इग्निशन आ क्यों नहीं रहा है। चलिए बोनेट ओपन करते हैं। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। सुबह सुबह कहीं जाना होता है, हमारी कार स्टार्ट नहीं होती तो हमें बहुत परेशानी होती है। चलिए बोनेट ओपन करते हैं और आगे चेक करते हैं कि हमारे फ्यूज़ आगे तो कुछ फ्यूज़ व्यूज़ वगैरह में कोई तकलीफ़ नहीं है। ये क्या छोटा मोटा आप इस वीडियो को देख के घर पे भी कर सकते हो। देखिए यहाँ पे फ्यूज़ बॉक्स दिया है वो है। चलिए इसे निकालते हैं बाहर। ये जो कवर है हमें इसे निकालना होता है। यहाँ भी नज़र मार लेते हैं हम। ओके, यहाँ भी कंप्लीट दिखाई दे रहा है, फ्यूज़ भी कंप्लीट है। तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, क्यों हमारी कार में इग्निशन नहीं आ रहा है, और क्या प्रॉब्लम हो सकती है, चलिए और चेक करते हैं हम। ओ देखिए, प्रॉब्लम है यहाँ पे, ये जो मेन जो टर्मिनल दिया हुआ है प्लस का, वो क्या हो रहा है, खार आ गया पूरा। ओके, टर्मिनल में खार आ गया है, इसकी वजह से हमारे कार में जो इग्निशन आना चाहिए वो इग्निशन आ नहीं रहा है। ओके, जो इसे करंट मिलना चाहिए वो करंट नहीं मिल रहा है। देख सकते हो आप कितना खार है, देखिए। ओ नो, तो ये भी हमारी कार में ध्यान देना चाहिए कि हमारी कार के जो बैटरी टर्मिनल है उसमें खार वगैरह तो नहीं आ चुका है। चलिए इसे क्लीन कर देते हो। ओके, इस तरह से आप क्लीन कर सकते हो। आप वाटर डालिए और जो कांच पेपर होता है उससे आप क्लीन कर सकते हो, खार वगैरह निकाल सकते हो। आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हो इसमें साफ़ करने में। चलिए पहले एकदम क्लीन कर लेते हैं इसको। क्लीन करके आपको बताता हूँ किस तरह से क्लीन करना होता है, और इसके बाद बताता हूँ आपको इग्निशन ऑन करके। ओके, ये क्लीन हो चुका है। चलिए अब वापस इसे फिट कर देते हैं। ओके, आपने देखा ही होगा कि किस तरह से मैंने क्लीन किया, इस तरह से आपको क्लीन कर लेना है। और चलिए आगे मैं आपको बताता हूँ कि हमारा इग्निशन कार के अंदर आया या नहीं। ओके, चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं।
चलिए की डालते हैं और आपको ऑन ऑफ करके बताता हूँ कि हमारा इग्निशन आया या नहीं। देखिए हमारा इग्निशन जिस तरह से आना चाहिए उस तरह से आ चुका है। ओके, और एक दो बार आपको बता देता हूँ ऑन ऑफ करके कि हमारा कार में इग्निशन आ चुका है और हमारी कार कंप्लीट हो चुकी है। ओके, तो इस तरह से छोटे मोटे प्रॉब्लम आप वर्कशॉप में या गैरेज में नहीं जाओगे तो भी आप घर बैठे कर सकते हो। इसीलिए मैंने वीडियो बनाया। काफ़ी कमेंट आ रहे थे इस वीडियो पे कि आप इस तरह के वीडियो बनाइए, तो मैंने ये वीडियो बनाया खास आपके लिए। ओके, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मेरी चैनल को। इसी तरह के एक से एक वीडियो मैं आपके लिए लेके आते रहता हूँ। ओके, और सावधान रहे, सतर्क रहे। और कार में आप बैठे हो तो सीट बेल्ट का इस्तेमाल कीजिए, और अगर आप बाइक पे बैठे हो तो हेलमेट का इस्तेमाल करना ना भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, मेरी इंस्टाग्राम की लिंक भी इसमें दी हुई है, उसको भी फॉलो कर लेना। चलिए, जय हिंद।